भाई ये बंदा किधर से डैमेज दे रहा है गाइस। अच्छा मेरे को दिख गया वो बंदा। अबे आजा, अबे ओपी से डाउन। अरे गाइस वो कवर में चला गया भाई, कवर में चला गया। पर कोई बात नहीं, हम उसको तो पेलेंगे चाहे जो कुछ भी हो जाए गाइस। अरे ये वाला बंदा रिवाइव करने गया ब्रो। अरे बंदा वो रिवाइव भी हो गया ब्रो। पर कोई बात नहीं गाइस, हमने फिर से उसको डाउन कर दिया। पर कोई बात नहीं गाइस, एक लड्डू तो खिलाना पड़ेगा ना मेरी जान। अरे भाई मैं ही नॉक हो गया भाई, मैं ही